राजधानी दिल्ली में विधानसभा चुनाव को लेकर घमासान मचा हुआ है। आरोप प्रत्यारोप का भी दौर जारी है। सभी पार्टियों के प्रत्याशी क्षेत्र में दौरा कर रहे हैं और जनता से वोट मांग रहे हैं। इसी बीच सत्ता में काबिज होने के लिए सभी पार्टियां जनता को कई रिवद्दियां भी देने की घोषणा कर रही है। वहीं आज उत्तम नगर विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी 3 बार रहे विधायक मुकेश शर्मा अपने काम पर वोट मांग रहे हैं। आज उत्तम नगर डीडीए फ्लैट बिंदापुर में भारतीय हिंदू एकता संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रणवीर सिंह बाली ने मुकेश शर्मा का फूल माला पहनाकर और अलीगढ़ नूरपुर टप्पल गांव में बनवाए गए 62 फुट के हनुमान मंदिर की बड़ी तस्वीर देकर सम्मानित और स्वागत किया। वहीं भारतीय हिंदू एकता संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष RS बाली ने कहा कि हम कांग्रेस को नहीं काम करने वाले व्यक्ति मुकेश शर्मा का समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जब कोई व्यक्ति समाज में और क्षेत्र में अच्छा काम करता है तो पार्टी नहीं व्यक्ति को देखा जाता है। इसलिए हमारी जनता पार्टी और संगठन मुकेश शर्मा का समर्थन करता है और उनके लिए वोट भी मांगेंगे। वहीं कांग्रेस प्रत्याशी मुकेश शर्मा ने संगठन के अध्यक्ष और जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष RS बाली का तहे दिल से धन्यवाद किया और अन्य पार्टियों और सामने खड़े प्रत्याशियों को लेकर क्या कुछ कहा, आइए सुनाते हैं इस रिपोर्ट में। देखिए, बाली जी हिंदुत्व के समर्थक हैं, मैं भी कट्टर हिंदू हूँ। मैं वो हिंदू हूँ जो अपने धर्म में आस्था रखता हूँ, अटूट आस्था, लेकिन मैं दूसरे के धर्म की बेइज्जती और अपमान नहीं करता। मैं गुरुद्वारे भी जाता हूँ, मैं सभी धर्मों का बराबर सम्मान करता हूँ, लेकिन मेरी अपने धर्म में कूट कूट कर अटूट आस्था है। इसीलिए मेरा खून खोलता है जब उत्तम नगर में गाय कूड़ा खाती है। बीजेपी वालों का शायद खून नहीं खोलता होगा, मेरा खून खोलता है। और मैं ये कहना चाहता हूँ, हम उस परिवार से यहाँ सुबह उठकर राम राम की जाती है। ये कोई सर्टिफिकेट मुझे नहीं चाहिए। मैं लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, मुकेश शर्मा के उत्तम नगर में गाय कूड़ा नहीं खाएगी और उस गाय कूड़ा ना खाए, ये हिंदुत्व की सेवा है। इसलिए बाली जी ने आज मुझे समर्थन दिया। मैं बाली जी का और तमाम जनता पार्टी के अलावा भारतीय जनता पार्टी के भी उन हजारों कार्यकर्ताओं का आभार व्यक्त करता हूं जिन्होंने मुझे अपना समर्थन दिया है। मूर्ख बना रहे हैं, लोगों का डाटा ले रहे हैं। प्रश्न इस बात का है, 26,500 लोगों को मैंने पेंशन और लाडली योजना से जोड़ा था। मुझे इस बात का जवाब चाहिए, पिछले 8 साल से बुजुर्गों की पेंशन आपने रजिस्ट्रेशन बंद क्यों कर रखे हैं? विधवा पेंशन आपने क्यों बंद कर रखी है? जब आप बुजुर्गों की पेंशन बंद कर रखी है तो आपसे क्या उम्मीद कोई करेगा? और उसके बावजूद मैं कह रहा हूं, केंद्र और दिल्ली सरकार की यदि कोई योजना लागू होगी तो मुकेश शर्मा के इलाके में सबसे पहले होगी। मैं विधानसभा को नहीं चलने दूंगा। मेरा ट्रैक रिकॉर्ड है, 20 साल का, लोग मुझे जानते हैं। देखो, पहली बात है कांग्रेस का ना कहो, हम कांग्रेस की नहीं कर रहे। हम जो इंसान अच्छा इंसान है, जो काम वाला इंसान, जिसको हमने पहले देखा हुआ काम करते हुए, उनको उनका साथ दे रहे हैं हम, ना कि हम कांग्रेस का साथ दे रहे हैं। अच्छा, ये जब विधायक थे तो किस तरीके से काम? बहुत बढ़िया काम इन्होंने किए थे। स्कूलों की बहुत अच्छी पोजीशन थी, सड़कों की अच्छी पोजीशन, पानी की कोई दिक्कत नहीं थी, बिजली की कोई दिक्कत। उसके बाद तो दिक्कत ही दिक्कत है। 10 साल जो है, क्या समस्या होती है 10 साल से आम आदमी पार्टी सरकार? पानी की, गंदगी की, नालियों की, बिल कह रहे माफ़ है। मेरा अपना मकान का 2,05,000 का बिल है पानी का। इस छोटे से मकान का, 26 मीटर के मकान का 2,05,000 रुपये मेरा बिल पड़ा मेरे पास। ये कह रहे बिल माफ़, पानी का, बिजली का माफ़ है। 15,000 रुपये आ जाता है बिजली का। कोई सुनवाई नहीं, कोई कुछ नहीं है। मुकेश जी आए हैं। एक कहावत है, जात ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। तो मुकेश जी जो हैं वो उनका म्यान मत, उनका तलवार देखो, म्यान मत देखो। म्यान तो शनील का है। तो हम लोग आप पार्टी और जो भी पार्टी उनका म्यान देख रहे हैं, म्यान मत देखिए, ह्यूमन बीइंग को देखिए, कौन काम करता है। जनता को पता होना चाहिए एजुकेटेड आदमी कौन होता है। आपको जिसने काम करना है उसको वोट दो। जो आदमी आके आपकी मदद करे, खड़ा होकर बात करे, आंखों में आके बात करे, उसको दो। ये फ्री की रेवड़ी गड़बड़ होती है और हम देश को बिगाड़ रहे हैं। ये फ्री राशन, फ्री चीजें ये नहीं देनी चाहिए। काम करना चाहिए लोगों को। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।